हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज मैं बात करूंगी कफ सिरप के बारे में। देखिए, ये एक आयुर्वेदिक सिरप है जिसका नाम है डाबर हनीटस अडुलसा कफ सिरप है। ये है बहुत अच्छी सिरप है खांसी के लिए। कितना भी पुराना खांसी हो गई हो तो भी ये बहुत जल्द ठीक कर देता है। ये असरदार सिरप है। देखिए, ये असरदार सिरप है। और अगर ये देखिए, ये किस किस से मिलकर बनी हुई है, जैसे मुलेठी होती है, तुलसी होती है, कटकारी एवं हल्दी के गुणों से भरपूर मिलकर ये बनी हुई है। गीली व सूखी ये जो खांसी है उसके लिए भी बहुत ये बेस्ट खांसी की सिरप है। देखिए, ये इसके 5 सिम्पटम्स हैं। जैसे किसी को इस खांसी जैसे किसी को बहुत खांसी आता है तो इसके कौन कौन से सिम्पटम हो सकते हैं, जैसे कि बहुत किसी को बलगम है, बलगम वाली आती है खांसी। इस खांसी है, बलगम है, खराश है, सर्दी जुकाम, छाती की जकड़न, जैसे किसी को बहुत ज़्यादा सीने में जकड़न रहती है, कफ निकलता भी नहीं है, तो इन सब चीज़ों में ये सिरप बहुत अच्छी सिरप है। अगर इसको पीना है तो ये सुबह शाम पी सकते हैं। ये 100 ml की आती है। देखिए, 100 ml की आती है। अगर इसे पीना है तो ये 2 से 3 टाइम पी सकते हैं। चिल्ड्रेन जो हैं 3 से 4 टाइम पी सकते हैं, वो भी 5 ml। देखिए, 5 ml, अगर इसके डोजेस के बारे में बात करें तो देखिए, ये 5 ml पी सकते हैं, वो भी बच्चे, छोटे बच्चे पी सकते हैं। अगर बड़े को पीना है तो ये 10 ml ये सिरप पी सकते हैं। अगर ये इसकी एमआरपी के बारे में बात करें तो देखिए, ये 90 रुपये की इसकी एमआरपी है। आपको ये किसी भी मेडिकल शॉप पर ये आपको इस 90 रुपये से भी कम 80 में भी मिल जाएगी। अगर ये मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद।